हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आपका एक बार फिर मेरे चैनल ठेठ पहाड़ी गोला डीआर ब्लॉग में। दोस्तों, आज मैं हूं अपने गांव में और कल रात हमारे गांव में बहुत ज़ोरदार बारिश हुई, जिस कारण हम लोग सारी रात जगे हुए थे। और आज मैं आपको दिखाता हूं कि पूरे गांव में कहां कहां पर नुकसान हुआ है और गांव में किस तरह कल रात बहुत डर का माहौल बना हुआ था। और सुबह का टाइम है, तो चलिए चलता हूँ। अभी भी लगातार बारिश बनी हुई है। Pario kiti macet tabai. Taban. No kiti macet tumde jain si to biji. Tabai. दोस्तों, गांव में एक डर का माहौल अभी बना हुआ है, तो मैं आपको दिखाता हूँ आगे। मैंने पिछले साल भी यहाँ पर जो नदी आई थी उसको कवर किया था और आप लोगों को दिखाया था। इस बार भी दिखाता हूँ। कल रात बहुत ज़ोर से यहाँ पर बारिश हुई और लगता है ऊपर कहीं बादल फटा था, तो उस कारण पूरे गांव में एक खौफनाक मंजर था। तो आपको दिखाता हूँ यहाँ पर का माहौल कैसा है। आप देख सकते हैं हमारे गांव के लोग सुबह सुबह यहाँ पर देखने जा रहे हैं कि कहाँ पर कितना नुकसान हुआ रात को, क्योंकि रात को दिख नहीं पाई। हमारी दादी जी है और मैं आपको दिखा देता हूँ। पिछली बार यहाँ पर बहुत बड़ी तबाही हुई थी। और यहाँ सामने जो आपको दिख रहा है, यहाँ पर पूरी कलात नदी थी बहुत उफान पर, और यहाँ ऊपर रह रहे सारे लोग बहुत ही घबरा गए थे। वो सारे लोग रात भर सोए नहीं। और आपको दिखा देता हूँ सबसे ख़तरनाक जो हुआ है यहाँ पर, क्योंकि यहाँ पर लोग रहते हैं। यहाँ पर हमारे भाई साहब, देवी भाई साहब रहते हैं, और उनका यहाँ पर कल रात बहुत नुकसान हुआ है। और आप देख सकते हैं नदी काफ़ी उफान पर थी। अभी तो बहुत कम हो गया है, बहुत कम। अभी 20% रह चुका है। कल रात 100% आप अंदाज़ा लगा सकते हो कितना ज़्यादा हो था। इसके डायरेक्ट ऊपर जो आपको सामने दिख रहा है, इसके ऊपर ही ऊपर कल रात नदी जा रही थी। और यहाँ पर ये खेत आप देख सकते हैं यहाँ तक कट चुका है बिल्कुल। और यहाँ पर हमारे ताऊ जी है, यहाँ पर देखने आ रहे हैं कि कल रात कितना नुकसान हुआ। सुबह सुबह उठकर सभी लोग, अभी भी लगातार बारिश बनी हुई है। और यहाँ पर हमारे भाई साहब, ये भी कल रात से लगातार सोए नहीं। चलिए आगे दिखाता हूँ मैं आपको। अभी भी इनमें पत्थरों की आवाज़ आ रही है, जैसे पत्थर लुढ़कते हैं। तो यहाँ पर ये आप देख सकते हैं बहुत ज़्यादा यहाँ पर पत्थर इकट्ठे हो चुके हैं। कल रात इस पुल के ऊपर से, जो आपको दिख रहा है, इस पुल के ऊपर से नदी बह रही थी। इसे क्रॉस करते हुए रात को मैं यहाँ पर तक आया, लेकिन यहाँ से आगे जाने की हिम्मत नहीं हुई, क्योंकि पानी यहाँ पर बहुत ही उफान मार रहा था और एक डर का माहौल बना हुआ था। चलो आगे दिखाता हूँ। देखिए दोस्तों, यहाँ पर नदी डायरेक्ट पुल के ऊपर से मैं आपको दिखा रहा हूँ। बहुत ही ख़तरनाक अभी भी लग रहा है, आप देख सकते हैं। तो कल रात का अंदाज़ा आप लगा सकते हो किस तरह यहाँ पे रहा होगा। यहाँ पर मकानें थी और एक यहाँ पर शौचालय था, वो भी बह चुका है पूरी तरह से। और नदी के साइड आप देख सकते हो नदी का जो खौफनाक मंजर है आवाज़ के साथ। कल रात सभी लोग बहुत डरे हुए थे। चलो दोस्तों, मैं आगे दिखाता हूँ आपको। मेरे गांव के खास कर लोग, जो लोग बाहर रहते हैं, वो जानना चाहते थे कि गांव में कितनी यहाँ पर तबाही हुई है, कितना उन्हें यहाँ पर नुकसान हुआ है। तो आप देख सकते हैं दोस्तों, मैं भी पुल के बीचों बीच खड़ा हूँ और बारिश अभी लगातार हो ही रही है। कल रात से बारिश रुकने का नाम नहीं ले रही है। और यहाँ पर आप देख सकते हो कल रात इस रास्ते, पूरी नदी इस रास्ते जा रही थी और इस
इस तरफ को बहुत कम पानी जा रहा था, आप देख सकते हो। बरसात के मौसम में ख़ास तौर पर अब गांव में भी जो नदी किनारे रहते हैं बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होने लग गई है। और यहाँ से इधर उधर के आसपास जो लोग नदी के आसपास रहते हैं उनके लिए कुछ ज़्यादा ही खतरा हो चुका है। बड़े बड़े पुख्ते बना रखे हैं, ये रोजगार गारंटी में बने हुए हैं। अभी निर्माण कार्य पूरा भी नहीं हुआ है, आप देख सकते हो। उसका पेंटिंग वगैरह कुछ नहीं हुआ है, फिर भी टिके हुए हैं। गांव के लिए बहुत सहायता मिली है। काम कराने वाले के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, जिन्होंने गांव की अच्छी पोस्टें दी है, जिससे गांव की जो सेफ्टी वाल है वो गांव को प्रोटेक्ट करती है। यहाँ पर हमारी चाची जी हैं, जिनका यहाँ पे मकान है, आप देख सकते हो। मैं आपको एक बार अंदर लेके चलता हूँ। हाँ, यहाँ पर खतरे की नज़ाकत को देखते हुए इन लोगों ने भी कुछ दिन पहले यहाँ पर मकान खाली करवाए हैं। और आप देख सकते हो मकान बिल्कुल अंदर खाली हो चुका है। और यहाँ से आप देख सकते हो बाहर की तरफ नज़ारा। समय पर रहते इन लोगों ने अपना ठिकाना बदल दिया। और कल ही मैं यहाँ से देखने गया था यहाँ पर नज़ारा। और आज आप यहाँ पर एक लैट्रिन बाथरूम हुआ करता था, जो कि अब गायब हो चुका है। और अभी भी यहाँ पे मकान है, यहाँ पर इसके अंदर मवेशी हैं, अभी इन्हें खाली नहीं किया गया है। अभी मैं थोड़ी देर में जाके इन्हें बताऊँगा कि यहाँ पर गाय भैंस को भी रक्षा आप करो। और आप देख सकते हैं यहाँ पर नदी कल आज बिल्कुल यहाँ पे आई थी और इस रास्ते, और यहाँ पूरे गांव के लिए अब खतरा हो चुका है। और ये है कुंडी गांव। यहीं से अक्सर यहाँ पर जो सड़क का निर्माण कार्य चल रहा था, इसी सड़क निर्माण में जो भी मलबा आता है, क्योंकि इसका जो सर्वे किया गया वो गलत तरीके से किया गया मूंग फालों के लिए, और वहीं से जो मलबा आता है बिल्कुल यही ऊपर ही ऊपर बैठ जाता है। और इससे जो नदी का लेवल होता है वो काफ़ी हाई हो जाता है। और इससे पूरे गांव में, तो खासतौर पर हमारे गांव में बहुत नुकसान हुआ है। अभी आप देख सकते हैं हाल ही में बने कुछ सेफ्टी वाल, जो कि अभी गांव को प्रोटेक्ट कर रहे हैं। सबसे ज़्यादा खौफ का मंजर हमारी भाभी जी को है, जो क्योंकि नदी के किनारे बसे हुए हैं। यहाँ से आप देख सकते हैं दोस्तों, डायरेक्ट जो नदी है कल रात जो मलबा है, कल ये तो सुबह के टाइम पे बैठा हुआ है, रात को सीधे जो सामने आपको घर दिखाई दे रहे हैं, इनके लिए बहुत ही खतरा हो चुका है। कल रात यहाँ का मंजर बहुत ही ज़बरदस्त था। कल रात यहाँ पर रास्ते में लगातार पानी का बहाव था, आप देख सकते हैं। आप सामने देख सकते हैं यहाँ पर भी जो रोड है वो कट चुकी है, काफ़ी नीचे हो। यहाँ पर मुझे लगता है वहाँ रोड भी अब बंद हो चुका है, क्योंकि वहाँ पर बहुत ज़्यादा मलबा नीचे गिर चुका है रोड से कटा हुआ। और आप देख सकते हैं हमारे गांव का माहौल अभी सुबह सुबह का। और यहाँ पीछे भी दिखा देता हूँ मैं आपको, यहाँ पर भी कल रात जो है बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ है। खेत के ऊपर से यहीं से जो पानी है वो नीचे आता हुआ आप देख सकते हैं, जगह जगह पर झरने जैसे बने हुए हैं। और यही रास्ते, ये पानी जो है रास्ते रास्ते यहीं पर आता है। और यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर मकान बन रहा है, और रास्ते में सामने आप देख सकते हैं हॉस्पिटल है। और यहाँ पर लोगों ने गाड़ियाँ खड़ी करी है रोड पर, क्योंकि कल रात जो नदी था वो बहुत उफान पर था। यहाँ पुल से मैं आपको खौफनाक मंजर दिखा देता हूँ। कल रात एक पेड़ भी यहाँ पर आप देख सकते हो जो टूट गया था। और आप देख सकते हैं सामने एक पेड़ अभी भी टिका हुआ है। एक पेड़ रीठ का है, रीठ। और दूसरी साइड में आपको दिखाता हूँ नदी का स्तर, क्योंकि यहाँ पर दो नदियाँ मिल जाती हैं। तो दो नदियों के कारण जो पानी है वो काफ़ी उफान पर रहता है। और सामने आप देख सकते हो रोड से पूरा मलबा कटा हुआ। यहाँ पर एक पेड़ और आप देख सकते हैं, अगर ये पेड़ की जड़ों से होकर बिल्कुल पानी गुजरता है। और कभी ये पेड़ अगर नीचे गिर गया, और इस हालत में आप देख सकते हो यहाँ का मंजर क्या हो सकता है। ये पेड़ भी एक
से हमारे गांव के लिए भी खतरा बना हुआ है। और ये रही नदी, और नदी कल रात यहाँ ऊपर तक बिल्कुल उफान पर था। यहाँ मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पर तक। और आप देख सकते हैं अभी ये पेड़ जो है, पेड़ के जो पत्ते हैं ये निशानी बता रहे हैं कल रात के तबाही के। और यहाँ पर बहुत ज़्यादा पत्थर हुआ करते थे, वो भी चले गए हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पर सामने दुकान है, और दुकान पर हमारे भ्राता लोग अभी चिंता में बैठे हुए हैं। कल रात का मंजर अभी भी याद कर रहे हैं कि कैसे कैसे यहाँ पर रात भर वो जगे रहे। हमारे ताऊजी कल रात उठे हुए थे, रात को टॉर्च ले जा करके उन्होंने पूरा मंजर आपको दिखाया। आप देख सकते हैं नदी के हिस्से किनारा, सामने मकान है, आप देख सकते हैं। और यहाँ तक पूरा कल रात तबाही मची हुई थी। बारिश अभी लगातार है, मैं आपको अपडेट करता रहूँगा। हमारे गांव वालों को ख़ास तौर पर जो बाहर रह रहे हैं, अभी घर से बाहर हैं, उन्हें बहुत ज़्यादा चिंता है कि गांव में क्या हो रहा है। तो अभी भी यहाँ पर पत्थरों की आवाज़ आ रही है, जो पत्थर बड़े बड़े लुढ़क रहे हैं।